हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग बेटा. वेलकम टू द अनदर ऑनलाइन वीडियो ऑफ आरसीए एजुकेशन हब बानसूर. सो लेट्स कंटिन्यू चैप्टर नंबर 15. ओके, इन दिस वीडियो वी विल डिस्कस अबाउट द मेन टू टॉपिक्स ऑन द बेसिस ऑफ न्यूट्रिशन, टाइप्स ऑफ बायोटिक कंपोनेंट्स एंड लेटर ऑन डिवीजन ऑफ द कंज्यूमर्स. इन लास्ट वीडियो ऑल्सो वी वर डिस्कस अबाउट द बायोटिक कंपोनेंट्स ऑन द बेसिस ऑफ न्यूट्रिशन, जिसमें हमने थ्री टाइप्स डिस्कस किया था. वन इज प्रोड्यूसर्स, ओके, अनदर कंज्यूमर्स एंड थर्ड वन डिकम्पोजर्स. तो देखिए, इन लास्ट वीडियो ऑल्सो वी वर डिस्कस व्हाट आर द प्रोड्यूसर्स. प्रोड्यूसर्स इन दिस कैटेगरी मेनली ऑल द ग्रीन प्लांट्स एंड ब्लू ग्रीन एल्गा आर इंक्लूडेड. ओके, ब्लू ग्रीन एल्गा are included because they prepare their own food and they are the producers which provide food to the next trophic level, or we can say that to the consumers. Okay, so these are the, because they prepare their own food, okay, or we can say that they produce food by utilizing the sunlight. Okay, prepare their own food by the process of photosynthesis. Understand? Okay. After that, we discussed that consumers are the organisms which are depend on producers directly or indirectly for their food requirements. It means they directly or indirectly depend on the producers. Okay. Now these consumers, on the basis of their food habits, they are divided into three types. Sorry, they are divided into mainly major three, but one four type are there. Division of consumers, it means now these consumers on the basis of their food habits, they are divided into herbivores, okay, second carnivore, third omnivore, and four type parasites. Okay, it means on the basis of their food habits, what they are eating, on the basis of their food habits, these consumers are later on divided into four types, herbivores. So these are the consumers which are depend on plants directly. Okay, it means which are depend on plants or which are eating plants or plants products, those are known as herbivores, which depend on plants. Okay, those are known as herbivore. Understand? और इस herbivore में कौन कौन आ जाएगा, तो आपको पता है जितने भी animals जो सिर्फ plant या plant products पर depend करते हैं. Understand? जैसे आप कह सकते हैं deer, elephant, rabbit, okay, goat, etc. Carnivore, these are the organisms or these are the consumers which are depend on plants as well as on other animals. Sorry, it's my mistake now. Carnivores, before that carnivore, omnivore are later on. So carnivore are those organisms which are depend on other animals. Okay, yani which are eating meat. Understand? Which are eating meat of the other animals, those are known as carnivore. Is that clear? Which are depend on only other animals. इसमें आपको पता है lion है, tiger है, jackal. Understand? Third one, omnivore. So these are the organisms which are depend on both plants as well as animals. Okay? It means they are eating both. प्लांट प्रोडक्ट्स भी खा लेते हैं और दूसरे एनिमल्स को भी खा लेते हैं. आपको पता है जिसमें डॉग है, कैट, मंकी. अंडरस्टैंड? सो दीज आर द ओमनिवोर. पैरासाइट, दीज आर द ऑर्गेनिजम्स विच आर डिपेंड ऑन अदर ऑर्गेनिजम्स फॉर देयर फूड. क्लियर है? ये क्या करते हैं, दूसरे लिविंग ऑर्गेनिज्म से अपना फूड गेट करते हैं पैरासाइट. तो इसमें आपको पता है कैसकूटा है, अमरबेल. Understand? दूसरा आप क्या कह सकते हैं, लाइस, लीच. तो बहुत सारे ऐसे ऑर्गेनिजम्स हैं, ये एक प्लांट है अमरबेल,
लाइस है, ह्यूमन बींग्स पे भी डिपेंड करते हैं, तो ह्यूमन बींग्स उसके क्या हो गए, होस्ट। ओके, सो दीज आर द फोर टाइप्स ऑफ कंज्यूमर्स ऑन द बेसिस ऑफ देयर फूड हैबिट्स। अंडरस्टैंड, जो सिर्फ प्लांट या प्लांट प्रोडक्ट पे डिपेंड करते हैं उनको हर्बीवोर्स बोलते हैं, जो अदर एनिमल्स पे डिपेंड करते हैं, अंडरस्टैंड, क्योंकि देखिए एक जो डिफरेंस है वो यही है कि ये जो डेड एनिमल्स हैं उनसे भी अपना फूड ले सकते हैं, उनको भी खा सकते हैं, ओके, जबकि ये क्या होते हैं, ये लिविंग ऑर्गेनिज्म से ही अपना फूड लेते हैं। तो पैरासाइट और कार्निवोर में डिफरेंस है, ये अदर एनिमल्स पे डिपेंड करते हैं उनके फूड के लिए। ओमनीवोर क्या है, बोथ प्लांट्स और एनिमल्स दोनों पे डिपेंड करते हैं। पैरासाइट्स क्या है, दूसरे लिविंग ऑर्गेनिजम्स पे डिपेंड करते हैं उनके फूड के लिए, क्लियर है। तो इनको कैस्कूटा, लाइस, एक्स्ट्रा इसका एग्जाम्पल है। अब देखिए कंज्यूमर्स के टाइप्स हमने पढ़ लिए और हमने ये भी देख लिया कि कंज्यूमर्स आर डायरेक्टली और इनडायरेक्टली डिपेंड ऑन द प्रोड्यूसर्स फॉर देयर फूड। नाउ डीकम्पोजर्स, सो डीकम्पोजर्स आर द ऑर्गेनिजम्स और वी कैन से दैट विच ब्रेक डाउन द कॉम्प्लेक्स कॉम्पोनेंट्स इंटू सिंपलर कॉम्पोनेंट्स। ओके, तो इनका जो मेन फंक्शन है दैट इज दे हेल्प इन क्लीनिंग द एनवायरमेंट, क्लीनिंग द एनवायरमेंट एंड दे ऑल्सो हेल्प टू रिप्लीनिशमेंट ऑफ द न्यूट्रिएंट्स, रिप्लीनिशमेंट ऑफ द न्यूट्रिएंट साइकिल और न्यूट्रिएंट्स, क्लियर है। यानी जो डिकम्पोजर्स होते हैं जो क्या करते हैं, डेड ऑर्गेनिजम्स को किसमें कन्वर्ट कर देते हैं, सिंपलर कंपोनेंट्स में कन्वर्ट कर देते हैं, उनको हम डिकम्पोजर्स कहते हैं। जैसे इसमें कुछ माइट्स हैं, ओके, कुछ बैक्टीरियाज भी हैं, फंजाई भी हैं, मिलीपिड्स भी हैं, सो दीज आर नोन एज द डिकम्पोजर्स। डिकम्पोजर्स का फंक्शन क्या होता है, दे हेल्पफुल इन क्लीनिंग ऑफ द एनवायरमेंट एंड रिप्लीनिशमेंट ऑफ द न्यूट्रिएंट या न्यूट्रिएंट साइकिल। क्योंकि क्या होता है, जनरली आपको सबको पता है, फॉर एग्जांपल यहाँ पे कोई प्लांट है, इज दैट क्लियर, ये न्यूट्रिएंट्स कहाँ से एब्जॉर्ब करेगा, सोइल से। प्लांट को किसने खाया, किसी भी एनिमल ने खाया, ओके, किसी भी रीजन की वजह से एनिमल की डेथ हुई, जब उसकी डेड बॉडीज जो पड़ी हुई है उसको डिकम्पोजर्स क्या करते हैं, कन्वर्ट करते हैं सिंपलर कॉम्पोनेंट्स में, वो सिंपलर कॉम्पोनेंट्स वापस कहाँ जाएंगे, सोइल में, और सोइल को कौन एब्जॉर्ब करेगा, प्लांट। तो इस तरह से जो न्यूट्रिएंट साइकिल है उस न्यूट्रिएंट साइकिल को कंटिन्यू या रिप्लेनिश करने में कौन हेल्प करता है, डिकम्पोजर्स, इज दैट क्लियर। सो इस वीडियो में हमने डिस्कस किए टू टॉपिक्स, वन ऑन द बेसिस ऑफ न्यूट्रिशन, टाइप्स ऑफ बायोटिक कंपोनेंट्स, ओके, जिसमें हमने तीन देखे, प्रोड्यूसर्स, कंज्यूमर्स, डिकम्पोजर्स, और दूसरा हमने देखा डिवीजन ऑफ द कंज्यूमर्स ऑन द बेसिस ऑफ देयर फूड हैबिट्स, जिसमें हमने हर्बीवोर, कार्निवोर, ओमनीवोर और पैरासाइट के बारे में डिस्कस किया। इज दैट क्लियर, फंक्शन ऑफ डिकम्पोजर भी हमने डिस्कस किया। ओके बेटा, हैव ए गुड डे।